वेलकम टू माय चैनल। राधे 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 जय जय श्री श्री कृष्णा। कृष्णा। देखिए मैं आपको एक मोर दिखा वीडियो में रही हूँ। आपको एक मोर दिख रहा है। इस बेचारे ये मोर को बहुत प्यारा बहुत पक्षी तेज होता पैर में है, चोट लेकिन लगी है इसके पैर में बहुत और चोट ये लगी हुई है। देखिए चल नहीं पा रहा, पर धीरे ये धीरे बेचारा इसी से ये कुछ कह अपना नहीं सकता, क्योंकि संघर्ष पक्षी है। करते हुए आगे बढ़ रहा है। अपना दुख देखिए किससे कहेगा। ईश्वर सबकी मदद अभी इसको करते हैं। आपका पैर मैं दिखाऊंगी ये वीडियो भी में, आप ध्यान से ईश्वर के ही देखिएगा। शरण में है, ईश्वर इसकी मदद देखिए करेंगे। इंसान तो अपने कष्टों का दोष ये ईश्वर को ही देखिए देता कितनी है, तेज इसको चोट लगी लेकिन है। इसके पैर में बहुत जानवर और प्रॉब्लम है। पक्षी नहीं। हमें इनसे कुछ ये सीखना बेचारा तब भी चाहिए। इधर राधे उधर राधे घूमते जय श्री कृष्ण। घूमते अपना